ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 16 17 ਪਾਸ ਆਊਟ ਨੇ 18 ਪਾਸ ਆਊਟ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਵਿਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਜਾ ਪਾਏ ਤੇ ਨਾਲੋ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਰੀਸੈਂਟ 19 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਸ ਆਊਟ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਸੂਟੇਬਲ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ 1 ਜੂਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਨੋਟ ਕਰਵਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਜਰਮਨ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ 8 ਨੂੰ ਆਇਲਸ ਰੀਅਲਟੀ ਟੈਸਟ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10 ਜੂਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਸੈਮੀਨਾਰ ਨੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੇ ਇਸ ਦੇ ਕੇਂਦਰਿਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਰਹੇਗਾ ਅਤੇ ਨਾਲੋ ਨਾਲ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਹੁਣ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਪਟਿਆਲਾ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਆਇਲ ਸੈਂਟਰ ਹੈਗਾ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕੂਲ ਆਫ ਇੰਗਲਿਸ਼ LSE ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁਆਇੰਟ ਵੈਂਚਰ ਕੀਤਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਔਰ ਵਿਦੇਸ਼ ਭੇਜਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਇਲਸ ਦੀ LSE ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੋ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ 10 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ 10 ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਜੀ ਹਮਾਰੇ 10 ਜੂਨ ਕੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਕਸਪੋ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਮੈਂ ਆਇਲਸ PTE ਔਰ ਸੈਲਪ ਜੋ ਬੱਚਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਉਨਕੀ ਕੁਐਰੀਜ਼ ਕਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ 10 ਜੂਨ ਕੋ ਹਮ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਅੰਬਾਲਾ 11 ਜੂਨ ਕੋ ਕੁਰੂਕਸ਼ੇਤਰ 12 ਜੂਨ ਕੋ ਕਰਨਾਲ 13 ਜੂਨ ਕੋ ਯਮੁਨਾਨਗਰ ਔਰ 13 ਹੀ ਜੂਨ ਕੋ ਹਮ ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਹੋਗੇ ਦੋਨੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਗੇ 14 ਜੂਨ ਕੋ ਸੋਨੀਪਤ ਐਂਡ ਕੈਥਲ 15 ਜੂਨ ਕੋ ਹਿਸਾਰ ਔਰ ਸਿਰਸਾ 17 ਜੂਨ ਕੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 18 ਜੂਨ ਕੋ ਜਲੰਧਰ 19 ਜੂਨ ਕੋ ਲੁਧਿਆਣਾ 16 ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਬੀਚ ਮੇ ਛੁੱਟੀ ਸੰਡੇ ਕਾ ਹਮਨੇ ਰੈਸਟ ਲਿਆ 19 ਕੋ ਹਮ ਲੁਧਿਆਣਾ ਆ ਰਹੇ ਜੀ 20 ਕੋ ਬਠਿੰਡਾ ਔਰ 21 ਜੂਨ ਕੋ ਮੋਗਾ ਔਰ ਬਰਨਾਲਾ ਮੈਂ 21 ਜੂਨ ਕੋ ਦੋਨੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਮੋਗਾ ਐਂਡ ਬਰਨਾਲਾ 22 ਜੂਨ ਕੋ ਹਮ ਪਟਿਆਲਾ ਹੈ ਜੀ ਐਂਡ 24 ਜੂਨ ਕੋ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 26 ਜੂਨ ਕੋ ਦਿੱਲੀ 28 ਜੂਨ ਕੋ ਦੇਹਰਾਦੂਨ 1 ਜੁਲਾਈ ਕੋ ਜੰਮੂ 6 ਜੁਲਾਈ ਕੋ ਸ਼੍ਰੀ ਗੰਗਾਨਗਰ 13 ਜੁਲਾਈ ਕੋ ਰੁਦਰਪੁਰ 20 ਜੁਲਾਈ ਕੋ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਔਰ 27 ਜੁਲਾਈ ਕੋ ਜਗਰਾਓਂ ਤੋ ਇਹ ਹਮ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਕਸਪੋ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਮੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ UK USA ਯੂਰੋਪ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਹਰੇਕ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਕੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋ ਔਨ ਸਪੋਰਟ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਦੀ ਜਾਏਗੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੋ ਮੋਰ ਦੈਨ 50 ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਕਾਲਜ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਮਿਲੇਂਗੇ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਕੰਟਰੀ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਮੈਂ ਜੋ ਬੱਚੇ ILSPT ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਉਨਕੀ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਉਨ ਚੀਜ਼ੋ ਕੋ ਸੋਰਟ ਆਊਟ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ 9 ਬੈਂਡ ਪਰਫੈਕਟ ਪ੍ਰਿਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਬੱਚੋ ਕੋ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਦੀ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਬੱਚੇ 9 ਬੈਂਡ ਕੈਸੇ ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੈ ਜੀ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜਿਹੜਾ 1 ਜੂਨ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਰਮਨ ਦੇ ਅਧਾਰਤ ਐਕਸਪੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਰਮਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੇਡ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਅਬਿਲਿਟੀ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਲ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਰਮਨ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲਾਸਿਸ ਨੇ ਜਾਂ ਜਰਮਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਨੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਲੱਸ ਟੂ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੂਟੇਬਲ ਹੈ BTECH ਸਰ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਪਲੱਸ ਟੂ ਪਾਸ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਬੈਚਲਰਸ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ BTECH ਵਾਲੋ ਕੀ ਤੋ ਬਲਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਆਪ ਦੇਖੋਗੇ ਮੋਟਰਸ ਜੋ ਯਹਾਂ ਕੀ ਜੋ ਗਾੜੀਆਂ ਹੈ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਬੜੇ ਵਰਲਡ ਕਲਾਸ ਹੈ ਜੈਸੇ ਕਿ ਮਰਸਡੀਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹੈ ਤੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਵਰਲਡ ਕਲਾਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜੋ ਪਲੱਸ ਟੂ ਪਾਸ ਬੱਚੇ ਹੈ ਵੋ ਆਪਣਾ ਬੈਚਲਰਸ ਕੇ ਲਿਏ ਜਾਏਂਗੇ ਜੋ ਬੱਚੇ ਬੈਚਲਰਸ ਹੈ ਵੋ ਮਾਸਟਰਸ ਕੇ ਲਿਏ ਜਾਏਂਗੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਸਾਰੇ ਹੈ ਜੋ ਬੱਚੇ ਬੈਚਲਰਸ ਹੈ ਜਿਸ ਜਿਸ ਸਟਰੀਮ ਸੇ ਉਸ ਸਟਰੀਮ ਮੈਂ ਆਗੇ ਫਰਦਰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਜੋ ਬੱਚੇ ਪਲੱਸ ਟੂ ਜਿਸ ਸਟਰੀਮ ਸੇ ਆਗੇ ਫਰਦਰ ਬੈਚਲਰਸ ਉਸ ਸਟਰੀਮ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਡੂਰਿੰਗ ਸਟੱਡੀ ਆਪਕੋ ਵਰਕ ਰਾਈਟਸ ਹੈ वैकेशन में यू कैन डू फुल टाइम और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ स्टडी आपको अप टू 18 मंथ का वर्क वीज़ा मिलता है जिसमें आप वहाँ पे सेटल हो सकते हैं जी प्रदीप जी हुण गल कर लिए जिन्हां विद्यार्थियों की जेडे उम्मीद खोई बैठे ने कि मेरा वीज़ा नहीं लगना और ट्राई भी कर चुके ने दो दो तीन तीन रिफ्यूजल ले लिया 16 ते 17 पास आउट विद्यार्थियों की दो किस्मां ने एक तो आप पिछले बारी भी गल की एक तो एकदम अख खुलदी एक विदेश जाना ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 16 ਜਾਂ 17 ਪਾਸ ਆਊਟ ਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ 18 ਔਰ ਅੱਧਾ 19 ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਡੇਢ ਡੇਢ ਦੋ ਦੋ ਸਾਲ ਦੇ ਗੈਪ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਕ 16 17 ਵਿਚਾਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕੀੜੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੱਕੜੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏ ਦੋਵਾਂ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਔਰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਚਾਂਸਸ ਬਣਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਦੇਖੀਏ ਇਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੇ ਲਈ ਪਰਫੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਰਮਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਕਸਪੋ ਆਪ ਇਹ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਈਏ ਜੋ ਕਿ 1 ਜੂਨ ਕੋ ਹਮ ਹੋਟਲ ਅਰੋਮਾ ਸੈਕਟਰ 22 ਸੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੁਬਹ 10 ਜੇ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਕੇ 5 ਜੇ ਤੱਕ ਔਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੋ ਮੋਰ ਦੈਨ 25 ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਕਾਲਜ ਕੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਮਿਲੇਗੇ ਆਪ 16 17 ਪਾਸ ਆਊਟ ਹੈ ਆਪਕਾ ਚੈੱਕ ਗੈਪ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਇਲਸ ਕੀਆ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਹੈ ਆਇਲਸ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਹੈ PTE ਕਰੋਗੇ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਹੈ ਤੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੇ ਲਈ ਪਰਫੈਕਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਔਰ ਇਸਮੇ ਜਰਮਨ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਲੈਵਲ ਪੇ ਆਜ ਕੀ ਡੇਟ ਮੈਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਯਹਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਵਰਕ ਰਾਈਟਸ ਐਂਡ ਡੂਰਿੰਗ ਸਟੱਡੀ ਔਰ ਆਫਟਰ ਕੰਪਲੀਸ਼ਨ ਔਫ ਵੀ ਵਰਕ ਰਾਈਟਸ ਔਰ ਯਹਾਂ ਕੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਮਤਲਬ ਓਲਡ ਏਜ ਮੈਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਦੇ ਨੀਡ ਮੋਰ ਦੈਨ 50 ਲੈਕ ਪਰਸਨ ਇਨਕੋ 50 ਲੱਖ ਆਦਮੀ ਚਾਹੀਏ ਤੋ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਔਰ ਅੱਜ ਕੀ ਡੇਟ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਮੂਥ ਹੈ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਜਰਮਨੀ ਕਾ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਬੱਚੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਜਾਂ 16 17 ਫਰੈਸ਼ ਪਾਸ ਆਊਟ ਹੈ ਮਤਲਬ ਆਪ
गैप है आपका, बट फ्रेश पास आउट मीन्स आपका कोई वीज़ा रिजेक्ट नहीं है. तो अब देखना ये होगा कि आप अगर कनाडा में जाना चाहते हो, या न्यूजीलैंड जाना चाहते हो, यूके जाना चाहते हो, या यूरोप में किसी और कंट्री में जाना चाहते हो, या ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हो, आपका गैप में आपने किया क्या है. अगर गैप की आपके पास जस्टिफिकेशंस हैं और आपका रिलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस है, तो आपका गैप नहीं माना जाएगा. आप कनाडा भी जा सकते हैं, आप ऑस्ट्रेलिया भी जा सकते हैं, न्यूजीलैंड भी जा सकते हैं. ये केस टू केस की बात है. मुझे आपके एकेडमिक चाहिए, मुझे आपके आइल्स का डॉक्यूमेंट चाहिए, प्लस में अगर आपने प्रीवियस रिफ्यूजल है तो पूरी उसकी फोटोकॉपी चाहिए, गैप का आपके पास पूरा सॉलिड प्रूफ होना चाहिए, तो आप हर एक कंट्रीज के लिए एलिजिबल हैं. जी प्रदीप जी, ये तो हो गया उन्होंने विद्यार्थियों लिए जिहड़े कि 16-17 पास आउट ने, 18 तो हुणे रीसेंट्स जिन्हों असीं फ्रैशी मन सकते हैं किस्म के, उन्हां दी कामयाब जिहड़ी हैगी मिशन नहीं होया, मनोइच्छा पूरी नहीं हुई, सैप्टेंबर दे विच फाइलां लगणगियां, कुछ गाइडेंस दे सकते हो कि इस वक्त कैनेडा दा रिजल्ट किहो जिहा आ रहा है? कनाडा का रिजल्ट बहुत बढ़िया है जी, वीज़े आ रहे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं. इवन डू यू बिलीव कि मेरे पास एक स्टूडेंट ऐसा था जिसके 12th में 49% मार्क्स थे, उसके बाद उसने बैचलर्स की, बैचलर्स मास्टर्स की, उसके बाद उसका अब मास्टर्स में उसकी पुअर परफॉर्मेंस थी, और उसके बाद उसका गैप था, और उसने कहीं जॉब कर दी, कहीं छोड़ दी, कहीं जॉब कर दी, कभी छोड़ कर दी. वेस्टर्नोसिस की हिस्ट्री में, मतलब मैंने अपने स्टाफ को शाबाशी दी है, इस स्टूडेंट्स का भी 2 दिन पहले वीज़ा लगा है. अगर एक अच्छी परफेक्शन के साथ फाइल बनाई जाए तो वीज़ा लगते हैं. आज की डेट में जो आपका क्वेश्चन मैं उस पर आ रहा हूँ, वीज़ाज निकल रहे हैं, चाहे वो कनाडा है चाहे ऑस्ट्रेलिया है. तो कनाडा में आज की डेट में कंटिन्यूसली वीज़ाज आ रहे हैं. हम इस टाइम सितंबर के भी वीज़ा ले रहे हैं, और जनवरी 2020 की भी हम फाइल प्रिपेयर कर रहे हैं, लॉज कर रहे हैं वीज़ा लेने के लिए. आज की डेट में हाँ ये जरूर है कि वाइड आपको सोचना पड़ेगा, आपको कनाडा सोचना पड़ेगा, पर्टिकुलर एक कॉलेज नहीं. आपके पास कॉलेज कोई भी हो सकता है, ठीक है. आपने देखना है कि आपके पास कोर्स रिलेवेंट हो. कुछ बच्चे ना मतलब जिद करके बैठे होते हैं, जी मेरी मौसी यहाँ रहती है, मेरे मौसी का लड़का यहाँ रहता है, मेरे कज़न यहाँ रहते हैं, मेरे फ्रेंड्स यहाँ रहते हैं, मुझे तो जाना है इसमें. तो वो प्लीज़ थोड़ा सा इससे बाहर निकलिए. आपको वीज़ा लेना है तो आपको एक अपनी कॉलेज कोई भी हो सकता है, आइदर प्राइवेट आइदर गवर्नमेंट. आपको देखना होगा कि वो जो आपकी प्रीवियस स्टडी है या प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस हो, उससे रिलेटेड आपका कोर्स मैच होना चाहिए, और कंसल्टेंट अच्छा हो तो वीज़ा जरूर निकलेगा. प्रदीप जी पहला मुबारक, तुम पटियाला दे विच भी जा रहे हो, LSE दे नाल जॉइंट वेंचर कीता है, की खास वजह रही है पटियाला जाण दी, और LSE ही क्यों चुने गया? देखिए जी, LSE बहुत बढ़िया, काफ़ी मतलब 5-7 साल से हमारे साथ कंटिन्यूसली वी आर वर्किंग, कि हमने उनके LSE के वीज़ा कंटिन्यूसली लिए हैं. तो अब दूसरी बात क्या नाम है, LSE एक ऐसी कंपनी है जो बहुत अच्छे लेवल पे स्टूडेंट्स को पास आउट करा रही है, 7 बैंड, 6.5 बैंड, जो डिजायर्ड स्कोर है वो PR भी गए हैं LSE के बच्चे, बहुत सारे PR भी गए वो वहाँ गए, तो जाके डेफिनेटली सेटल होंगे. और क्योंकि आप लोग मतलब उन्होंने LSE वालों ने अच्छी उनको मतलब सलाह दी है, तो एक अच्छे इंसान से जुड़ना खुशी होती है. अब LSE में हम का वीज़ा हम कर रहे हैं, अब बच्चे चंडीगढ़ से सर्विसेज ले रहे थे वीज़ा की, हमारे वेस्टर्नोसिस के ऑफिसेज थे, तो ये एक बच्चों की कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही थी. तो हमने LSE के अंदर ही बैठ के वेस्टर्न ओवरसीज की ब्रांच को लिया, ताकि हम वहाँ बैठ के पटियाला वाले स्टूडेंट्स को आइल्स में भी और वीज़ा में भी एक अच्छे तरीके से बच्चों को हेल्प कर सके. ये एक रीज़न है. सेकंडली, LSE इज डूइंग फैंटास्टिक, उनका बच्चों का स्कोर आ रहा है, और ईमानदार पर्सन है, तो जहाँ ईमानदारी है वहाँ वेस्टर्न ओवरसीज. हूँ कदों तुम पटियाला जरा सेमिनार रखने जा रहे हो? मेरे ख्याल 22-23-24 जो भी. हाँ देखिए जी, ये पटियाला में एक तो हम इन हाउस कर रहे हैं, 2 तारीख से लेके और 8 तारीख से पहले, इसके बीच में हम अनाउंस करूंगा, कोई एक दिन होगा इन हाउस सेमिनार्स होगा हम उन बच्चों के लिए जो LSE में LSE दे वेस्टर्न ओवरसीज जी वेस्टर्न ओवरसीज कॉम्बिनेशन से. दूसरा, हम जी पटियाला आ रहे हैं अपना 22 तो बाद है जी, ये वी आर कमिंग ऑन 22nd June, सैटरडे का दिन है जी, होटल मोहन कॉन्टिनेंटल, सैटरडे 22 जून पटियाला होटल मोहन कॉन्टिनेंटल, जो कि अपोजिट पड़ता है हेड ऑफिस अपना, पोस्ट ऑफिस, हेड पोस्ट ऑफिस है पटियाला. सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक वेस्टर्न ओवरसीज की पूरी टीम, तकरीबन 40 से 50 यूनिवर्सिटीज़ के डेलीगेट्स प्लस LSE की टीम, मैं खुद वहाँ पे होगा. सारे स्टूडेंट्स जिनकी भी जो भी प्रॉब्लम है, चाहे वो फ्रेश स्टूडेंट्स हैं या उनका रिफ्यूजल आ चुका है, या आपका ऑफर लेटर नहीं आ रहा है, कोई भी समस्या है, अब पटियाला वालों की समस्या खत्म हो चुकी है, वो वेस्टर्न ओवरसीज ने ले लिया, आपके वीज़े निकलेंगे. प्रदीप जी, कुछ यूके का क्लियर होया
टावी टावी इंटरव्यू सॉरी अपना एडवर्टीजमेंट आ रही है फेसबुक पर, डर ही लगता कि बच्चे जाके फस ना जाए। आप पहले ही थोड़ा अवेयर करिए बच्चे पी एस डब्ल्यू शुरू होया नहीं होया, वीज़ा शुरू होया नहीं होया, की सिचुएशन इस वक्त? देखिए सर, वीज़ा आ रहे हैं, वेस्टर्न ओवरसीज कंटिन्यूसली वीज़ा ले रहे हैं, विदाउट आयल्स भी है, विद आयल्स भी है। अगर आपके इंग्लिश में 65% प्लस मार्क्स हैं तो आप विदाउट आयल्स भी एलिजिबल है। बट आज की डेट में यूनिवर्सिटी में आपको जाना पड़ेगा बैचलर और मास्टर्स के लिए। तो हमें ये देखना है कि भाई आपका अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, यूनिवर्सिटीज़ आपका इंटरव्यू लेगी तो आप एलिजिबल है, आप बैचलर्स के लिए जा सकते हैं। और वेस्टर्न ओवरसीज बैठा आपको प्रिपरेशन कराने के लिए जो आपका इंटरव्यू क्लियर होगा। इसके अलावा अगर आपने आयल्स कर रखी है तो वेल एंड गुड है। तो आयल्स में एक तो UKVI वाली आयल्स है वो एक्सेप्टेबल है। इसके अलावा अगर आपने IDP ब्रिटिश काउंसिल से दूसरी आयल्स भी की है तो वो भी स्टूडेंट्स ले रहे हैं आज की डेट में। और सक्सेस रेट हमारा मोर देन 95% है। जिस बच्चे को डाल रहे हैं उसके वीज़ा निकल रहे हैं। यहाँ पे 28 डेज फॉर ओल्ड फंड होने चाहिए। हाँ, बात करें अगर वर्क वीज़ा की, वर्क वीज़ा जो PSW है अप टू 4 मंथ का, इससे ज़्यादा नहीं है जी। प्रदीप जी, 10 दिन पहला तुम ऑस्ट्रेलिया तो आए हो जी, जान का रीज़न किसी में रीज़न पूछना नहीं चाहिए, वैसे पर्सनल काम भी हो सकते हैं, पर मैं इस करके कहूँगा कि तुम इमीग्रेशन लाइन के बंदे हो, कितना कितना कुछ कोई ना कोई गल करके आए होंगे, की स्थितियाँ तुहाडे जाण दा कारण सी, कुछ खास सारांश, कोई बच्चों लिए सीध टिप्स? डेफिनेटली देखिए जी, पहले तो मैं बड़ा दुखी हूँ इस बात से कि आज की डेट में कुछ कंसल्टेंट डाल रहे हैं कि जी ऑस्ट्रेलिया बंद हो गया, ऑस्ट्रेलिया वीज़ा नहीं दे रहा है। ऐसा नहीं है, ऑस्ट्रेलिया वीज़ा दे रहा है, गेट तो जो गेट बंद किया ऑस्ट्रेलिया ने तो ऐसा कभी नहीं होगा जी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा कंट्री जो इमिग्रेंट कंट्री है, मोर देन 180 कंट्रीज के लोग वहाँ रहते हैं। और मेरे लिए तो दरवाजे खुले थे, इवन के वेस्ट ओवरसीज के जो स्टूडेंट्स भी जा रहे हैं उनके लिए भी दरवाजे खुले हुए, कंटिन्यूसली स्टूडेंट्स के वीज़ा आ रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ आज की डेट में जो हैं वो देखना चाहती हैं कि GT अभी एक क्या नाम है, कैसकाउ के नाम से, फोर कॉर्नर के नाम से एक वायरल हुई थी वीडियो, उसमें क्या नाम है, ऑस्ट्रेलिया में ही जो मर्डोक यूनिवर्सिटी है और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो क्या कर रही हैं कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को MOI पे मतलब मीडियम इंस्ट्रक्शंस विदाउट आयल्स ले रही थी। अब वो बच्चा कैपेबल है ही नहीं, बोल नहीं पा रहा है, तो वो कहीं ना कहीं वो कहाँ पास आउट होगा? पास आउट नहीं होगा तो कल ने वो उस कंट्री का नाम भी बदनाम करेगा, ऑस्ट्रेलिया का भी नाम बदनाम करेगा, इंडिया का नाम भी बदनाम करेगा। तो ये एक छोटा सा रीजन था उसकी डेट, उस चक्कर में यूनिवर्सिटीज आज की डेट में कहीं ना कहीं स्ट्रिक्ट है कि भाई एक अच्छा जेन्युइन बच्चा आना चाहिए। साथ साथ में यहाँ सर तकरीबन बहुत से कंसल्टेंट हरियाणा पंजाब में ऐसे बैठे हैं जो फेक डॉक्यूमेंट पर काम करते हैं, 10वीं पास को मास्टर्स के लिए भेज देते हैं एज को देखते हुए, तो उनसे डर लगता है ऐसे स्टूडेंट्स, और ऐसे स्टूडेंट्स जो कंसल्टेंट्स हैं वही नाम बदनाम करते हैं आटे के साथ, फिर मतलब घुन जाता है, मतलब आटे के साथ क्या बोलते हैं कुछ हाँ घुन पिसा जाता है। तो वो मतलब एक जनरल स्टूडेंट्स भी कहीं ना कहीं पिस जाता है। जब एक यूनिवर्सिटीज और कॉलेज जब GT को देख के मतलब कहीं स्ट्रिक्ट होती है तो कहीं ना कहीं फिर वो अपना क्राइटेरिया स्टिक कर देती है, ऐसे ही एम्बेसी करती है। बट स्टिल वीज़ा आ रहे हैं, डरने की कोई जरूरत नहीं है। इफ़ यू आर जनरल स्टूडेंट, 2018 पास आउट हो, 2019 पास आउट हो, CBSE 60% मार्क्स है, और इसके अलावा क्या नाम आपके स्टेट बोर्ड 65 मेजर 4 सब्जेक्ट्स में है, तो आपके वीज़ा में कोई समस्या नहीं है। मास्टर्स के लिए 6.5 नो लेस देन 6, कुछ यूनिवर्सिटी 6 पे भी ले रही है। जो बच्चे बैचलर्स करने जा रहे हैं उनके 6 नो लेस देन 5.5। हाँ, साथ साथ में आपने ये चीज़ भी देखनी पड़ेगी कि अगर आपका गैप है तो भी कोई समस्या नहीं है, बट वो गैप की जस्टिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। आप बीमार हो गए, मेडिकल रिपोर्ट आपके पास होनी चाहिए, आपने ACCC की कोचिंग ली वो आपके पास होनी चाहिए, इसके अलावा आपने जॉब की है तो आपके पास अपॉइंटमेंट लेटर, वर्क एक्सचेंज सर्टिफिकेट, सैलरी स्लिप, तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो वीज़ा निकलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको एक रिलेवेंट कोर्स के लिए जाना होगा, GT मैच करनी होगी, डेफिनेटली आज भी वीज़ा दे रही है। और ऐसे कंसल्टेंट्स कभी किसी के नहीं है, कभी वो कनाडा को गलत बोलते हैं, कभी वो ऑस्ट्रेलिया को बोलते हैं, कभी UK को गलत बोलते हैं, कभी न्यूजीलैंड को गलत बोलने शुरू हो जाते हैं। तो ये मतलब अपनी रोटियां सेकना कोई बात नहीं है। नहीं समझ आती प्रदीप जी, अपना सारे एक आम नागरिक है ना, असं MLA हैं ना MP हैं ना कोई डिप्लोमेट, साढ़े कोई जी पोस्ट है कि असं किसी देश को क्रिटिसाइज करिए ना, असं कोई एजुकेशनिस्ट है बहुत व्डे, एक आम कंसल्टेंट हाँ, कोई मैं मीडिया तो हाँ, असं पता नहीं किमें डिफाइन कर दें फलाना देश माड़ा है, फलाना चंगा है, फलाना शुरू सर ये स्ट्रैटजीज है, अटेंशन सीकर है, अटेंशन सीकर है, ये चीज़ें गलत हैं कि वो अपनी रोटियां सीखना चाहते हैं ना कि भाई मैं अगर मेरे को यूके में अगर मान लो ऑस्ट्रेलिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया में 5.5 बैंड पे 35% मार्क्स, 2-3 साल के गैप पे अगर आप उठाओगे जुतियां पड़ेंगी, पागल थोड़ी है क्लाइंट्स स्टूडेंट्स या स्टूडेंट्स के पेरेंट्स, 2-3 लाख के नुकसान कब तक सहेंगे? तो ये चीज़ें होंगी। अब वो उन चीज़ों को मतलब फिर पब्लिसाइज करना कि जी आज ऑस्ट्रेलिया बंद हो गया, जी मैंने तो वीज़ा लगवाया, मैंने तो फाइलें डाली थी, एम्बेसी ने वीज़ा देना है, अपने वीज़े रिफ्यूज हो गए, मतलब लोगों के पैसे वापस देने पड़े, ये एक रीज़न होता है। लेकिन आई विल सजेस्ट
आप चलिए एम्बेसी के हिसाब से, आप चलिए कॉलेज के हिसाब से, आप देखिए मार्केट में जाकर रिसर्च करिए कि भाई किस कंट्री के क्या रूल्स हैं, वेबसाइट्स पे जाइए इमिग्रेशन की, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आप करोगे तभी कुछ होगा। अगर आप किसी ने बोल दिया या वेस्टर्न ओवरसीज ने बोल दिया कि जी 33% पे मैं वीज़ा दे रहा हूँ, तो या उस मेरे पास आने से कम आप रिसर्च करके आइए कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या ठीक बोल रहा हूँ। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो मत आइए। तो ये चीज़ें होती हैं जो आज की डेट में, सर रणवीर सर एक बात है, जो दिखता है वो बिकता है, जिसके बाद जितना बजट है डिजिटल मीडिया पर लगाने का या टीवी पर लगाने का या डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स पर बैठ के ये चीज़ें करने का, तो वो मतलब लोगों को लगता है कि ऐसा हो रहा है, बट ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। आज की डेट में हम 20th century में जी रहे हैं, हमें अपना सेंस ऑफ ह्यूमर होना चाहिए, अपना दिमाग लगाना चाहिए कि एक पर्सन हमें बेवकूफ़ बना रहा है तो हमें उस तरफ नहीं जाना चाहिए। जो जेन्युइन चीज़ें हैं रिसर्च करके जो आपका दिल बोलता है वो करिए, लेकिन ऐसे फेक जो फेक कंसल्टेंट्स हैं या फेक जो काम हो रहा है उसका पार्ट ना बनिए। 2-3 लाख रुपये ऐसे नहीं कमाए जाते, एक वीज़ा रिजेक्ट होता है सर 2-3 लाख रुपये नीचे आ जाते हैं। 2-3 लाख रुपये कमाने के लिए बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है जी। और बहुत सी ऐसी फैमिली होगी जिन्हें 10-10, 20-20 लाख रुपये देखे होंगे और उनकी वजह 2-3 लाख रुपये ऐसे निकल जाए तो कैसे क्या होगा सर। हिंदी कहा जाता जी नाच ना जाने आंगण टेढ़ा, तो पंजाबी दे विच गल कही जाती है किसी कारीगर नूं जदों काम नहीं आता तो संदा का कसूर कढ़दा, टूल्स का मेरे संद माड़े ने। यह हाल साढ़े कुछ इमीग्रेशन इंडस्ट्री वाले ने बेचारे वीजे अपने रिफ्यूज होने, कहने जी आस्ट्रेलिया ही बंद हो गया। सो भरावो तुम ना 33% से चक्या करो, ना चैलेंज कराया करो, ना लोगों को बेवकूफ़ बनाया करो, ना कोई देश बंद होया, ना शुरू होया, ना घट होया, ना वध होया, ना ही कितने न्यूजीलैंड लोग भेड़ा चारन लगे ने, ना ही साड़ी धियां भैणां दी कैनेडा च कोई दुर्दशा हो रही है। सो ये गल्लां अपनियां अपने तक रख्या करो और लोगों भी बेनती है, तकीद है, इन गलों च ना आया करो। एक दुकान है, वो दुकानदारी उन्हें चलानी है, वो तो बचने की कोशिश जी है कि तुम करो। पर जी हूँ गल करिए जी उन्होंने विद्यार्थियों की जेड़े कि यूरोप जाना चाहते हैं, मैं जर्मन की गल नहीं करूँगा कि जर्मन चाहे डिटेल गल कर चुके हैं, जिमें होर देश भी होने तो स्विट्जरलैंड भी तुम प्रमोट करते हो, एक दो पहला देश मैं भुल गया हर बार फिनलैंड का सेमिनार किया, बहुत सारे बच्चों ने एप्लीकेशन पाई, की स्थिति हैगी है बाकी दी। देखे जी स्वीडन डेनमार्क फ्रांस जर्मनी स्विट्जरलैंड आपका इसके अलावा पोलैंड या फिर आपका फिनलैंड या आपका हंगरी, ये कंट्री वेस्टर्न और स्पेन, इन कंट्रीज में वेस्टर्न ओवरसीज डील करते हैं स्टडी। देखिए यूरोप में कहीं भी आप जाना चाहते हैं आपका इंटरव्यू होगा ही होगा, तो मैं सजेस्ट आपको यही करूँगा कि आप प्लीज़ IELTS PT के साथ आएँ, या आपके साथ अच्छी आपकी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। आपका 1-2 साल, 3 साल का गैप है डजेंट मैटर, फंड्स नए दिखा सकते हो, 8-10-12 लाख रुपये आपने दिखाने हैं, जिस जिस कंट्री में जाना है 10-12 लाख रुपये दिखाने हैं तो आप आराम से दिखा सकते हो। आपकी इंटरव्यू की प्रिपरेशन वेस्टर्न ओवरसीज कराएगा, फीस बड़ी नॉमिनल है, तकरीबन 6-7 लाख रुपए भी लगते हैं, 10 लाख भी लगते हैं, 12 लाख भी लगते हैं, डिपेंड करता है आप किस कंट्री में जा रहे हैं। इसके अलावा लातविया लिथुनिया इस्तोनिया भी वेस्टर्न ओवरसीज डील करते हैं। तो सारे कंट्रीज़ हैं, आपके पास एक कंट्री का वीज़ा है तो आप सारे कंट्रीज़ में भी ट्रैवल कर सकते हैं, बट आई विल सजेस्ट जिस कंट्री में जा रहे हैं वहाँ पढ़ाई कंप्लीट करो, उसके बाद अपना जिस कंट्री में मूव करना चाहते हो वहाँ मूव करो। प्रदीप जी फ्रेशर्स आने शुरू हुए कुछ बच्चे की रिजल्ट आया, मैं इस करके पूछ रहा कि रिजल्ट हर बार आता हर बार बच्चे ने जाना होंगे, इस करके पूछ रहा कि जो कोई साल बाद बच्चों ने रिजल्ट दे के आना होंगे कि मीडिया का की प्रभाव है, कंसल्टेंसी का की प्रभाव है कि बच्चे अवेयर होए पहले नालों अपने फंड तैयार करते हैं, IELTS ठीक तरह करते हैं या मैंटली प्रिपेयर ने कि विदेश जाना है, क्योंकि हर साल जागृति बढ़ रही है। सो इस वक्त का जो लॉट इस बार पास होया जिहड़े जिहड़े भी क्लासां दे विचों चाहे किसी बोर्ड तो आए उन्होंने जदों तुसीं गल्लां सुणदे हो कंसल्टेंसी दिंदे हो 2018 नालों 17 नालों फर्क लग रहा है? डेफिनेटली स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं मोटिवेट हो रहे हैं और मतलब कहीं ना कहीं जागरूक हो रहे हैं, एजुकेटेड हो रहे हैं, और उसमें आपका चैनल बहुत मतलब अच्छे लेवल पे पार्ट अदा करता है। जी जी। मैं साथ साथ में ये बात चलिए तो ज़रूर बोलना चाहूँगा, जो अभी रिसेंट पास आउट हुए हैं आप ये देखिए, अगर आपका सपना कैनेडा ऑस्ट्रेलिया इन कंट्रीज़ के अगर आपके सपने हैं तो मेजर सब्जेक्ट जरूर देखिए। मेजर सब्जेक्ट्स जैसे कि आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ एंड इंग्लिश, और अगर मेडिकल है तो उसमें बायो आ जाता है, अगर कॉमर्स है तो अकाउंट्स इकोनॉमिक्स बिजनेस आ जाता है। इसमें देखिए किसी सब्जेक्ट्स में आपके बिलो 50 तो नहीं है, अगर हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एक तो अपना इम्प्रूवमेंट का पेपर ज़रूर भरिए, साथ साथ में अपनी IELTS की स्टार्टिंग कर दीजिए, IELTS या PT जिस भी कंट्री में जाना है। वीज़ा लगता है गो एड, वीज़ा नहीं लगता है तो स्टिल यू हैव द चांस कि भाई आप इम्प्रूवमेंट में अच्छे नंबर लें, नेक्स्ट ईयर दोबारा फाइल लगाएं, आपका वीज़ा आएगा।
बहुत से बच्चे हैं जो खुद के चोर हैं। खुद के चोर का मतलब ये है कि उनको पता है कि मेरा मेरे इसमें 38 नंबर है या 35 नंबर है, लेकिन मेहनत नहीं करना चाहते, तो उनका कुछ नहीं हो पाएगा। बाद में जब धक्के लगेंगे आपको, आपके वीज़े रिजेक्ट हो जाएंगे, आप किसी कंट्री में नहीं जा पाएंगे, तब आप बोलोगे कि प्रदीप बालियान का मैंने एक टीवी शो देखा था, उस टाइम ये चीज़ मान जाता तो ठीक होता। अगर मेरे इस वीडियो को कोई भी पेरेंट्स देख रहा है या स्टूडेंट देख रहा है, तो आँख मिचोली मत खेलिए अपने साथ। आप अपनी लाइफ के खुद निर्माता हैं। अगर 38, 35, 40, 45 आपके किसी मेजर सब्जेक्ट्स में है, मैं ये नहीं कहता कि वीज़ा नहीं आएगा, बट वीज़ा के चांसेस कम है, ऐसे स्टूडेंट्स को मैं हमेशा बोलूँगा इम्प्रूवमेंट करिए, क्योंकि इम्प्रूवमेंट के एक ही बार चांस मिलेगा। अगर इम्प्रूवमेंट का वो डेट निकल गई ना, तो उसके बाद आपका पूरे मतलब नेक्स्ट ईयर पर बात जाएगी, तो वो नेक्स्ट ईयर पर बात जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो गैप भी हो जाएगा। आप कहोगे कि जी मैंने कंट्रीज अप्लाई किया, मेरा वीज़ा नहीं आया, तो आई विल सजेस्ट के इम्प्रूवमेंट की तैयारी करिए, इम्प्रूवमेंट के पेपर दीजिए, साथ साथ में अपनी आयस भी करिए और अपना फाइल लॉज करिए। फाइल लॉज करोगे, आपका वीज़ा आ गया, वेल एंड गुड है। नहीं आया तो इम्प्रूवमेंट के साथ दोबारा स्टिल यू हैव द चांस टू एंटर इन डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज, जहाँ भी आपने जाना है। तो ये चीज़ प्लीज़ ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं आप सबको अपना छोटा भाई बहन मानता हूँ। मुझे लगता है कि आप मेरे खुद के बच्चे हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके साथ समस्या आने वाले टाइम में होने वाली है। सपना अगर कनाडा ऑस्ट्रेलिया का है, तो इन दोनों कंट्रीज़ में मेजर फोर सब्जेक्ट्स ऑलवेज मैटर ए लॉट। जी प्रदीप जी, एक बार फिर चलते चलते 10 तो लेके कितने 26 तक, जी ये 27 जुलाई तक है, मैं बता देता हूँ। 10 जून को अंबाला, 11 जून को कुरुक्षेत्रा, 12 जून को करनाल, वेन्यू नीचे चल रहे हैं जी आप देख लीजिए, 13 जून को यमुनानगर एंड फतेहाबाद, 14 जून को सोनीपत एंड कैथल, 15 जून को हम हिसार आ रहे हैं, 15 जून को सिरसा भी है, हिसार एंड सिरसा, 17 जून को अमृतसर, 18 जून को जलंधर, 19 को लुधियाना, 20 जून को बठिंडा, 21 जून को मोगा एंड बरनाला, 22 जून को पटियाला, 24 जून को चंडीगढ़ होटल अरोमा, 26 जून को हम दिल्ली हैं, 28 जून को हम देहरादून, 1 जुलाई जम्मू, 6 जुलाई श्रीगंगानगर, 13 जुलाई रुद्रपुर, 20 जुलाई को मलेरकोटला एंड 27 जून को जगराव, और इसके साथ साथ 1 जून जो कि अभी नियरेस्ट है, जर्मन एजुकेशन एक्सपो सेक्टर 22 सी चंडीगढ़ होटल रोमा। इसके अलावा 8 जून को आयल्स रियल्टी टेस्ट होटल कृष्णा कॉन्टिनेंटल बठिंडा। तो ये हमारे मतलब वेन्यूज एंड डेट्स हैं एंड इवेंट्स हैं, आप प्लीज़ इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम पार्टिसिपेट करिए। इनमें यूनिवर्सिटीज कॉलेज के डेलीगेट्स भी होंगे, मैं खुद होंगे, मेरी टीम होगी। बहुत मेहरबानी जी, शुक्रिया, थैंक यू। मैं तीन चीज़ें तुम्हें एक बार दोबारा दसदा, साढ़े शो जिन्हें भी ने न्यूज़ है, अपडेट्स ने, वीज़ा टिप्स ने, किसी भी तरह की इमीग्रेशन रिलेटिड कोई खबर होंगी तो असं देश प्रदेश लाइव के यूट्यूब चैनल पर तो पाँदे ही पाँदे हाँ, फेसबुक पर भी पाना शुरू कर दिता है। साड़िया डिजिटल दीमा थोड़े लिए काम कर रही हैं, ताकि हर मैसेज हर गलबात तक पहुँचे। सो देश प्रदेश लाइव के यूट्यूब चैनल सबसक्राइब कर लो। 1 तरीक नेड़े है, 1 जून में तुम जर्मन की जानकारी लिए जो वैस्ट ओवरसीज़ वालों करवाया जा रहा है सैमीनार, उस भाग लै सकते हो। और LSC के विद्यार्थियों भी बधाई, वैस्ट ओवरसीज़ में भी मुबारक, जिन्होंने एक जॉइंट वेंचर पटियाला है LSC के पढ़ने वाले बच्चे हूँ वैस्टन ओवरसीज़ के थ्रू विदेश भी जा पाएंगे, तो वैस्टन ओवरसीज़ के सर्विसज लैन वाले लोगों पटियाला LSC का जो दफ्तर है वो मिल गया है। अद्धा शो जो है इतनी खत्म करेंगे, अपने दोस्त रणबीर सिंह के धनबाद, सत श्रीकाल।